सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सर्दी, जुखाम, खांसी को तुरंत ही खत्म करने का एक बहुत ही रामबाण घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ। यह नुस्खा उन लोगों के लिए भी है जिन लोगों को सर्दी खांसी की समस्या में बहुत ज्यादा बलगम बनता है, सीना जकड़ जाता है, नाक बंद होने के कारण सांस लेने में भी दिक्कत होती है। दोस्तों, सर्दी जुकाम खांसी की समस्या मौसम के बदलने से होती है और आयुर्वेद में इसे अच्छा माना जाता है। लेकिन जब यह समस्या बढ़ जाए तो इसका घरेलू इलाज जरूर करना चाहिए। कभी भी सर्दी खांसी की समस्या का अंग्रेजी दवाओं से इलाज नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के मैं आपको यह घरेलू नुस्खा बता देता हूँ। दोस्तों, मैं आपको दो घरेलू नुस्खा बताऊंगा। पहला नुस्खा होगा सर्दी खांसी के लिए और जो दूसरा नुस्खा होगा वो उन लोगों के लिए होगा जिनको सर्दी खांसी की समस्या में सीने में बलगम जम जाता है या बलगम बहुत ज्यादा बनता हो या जिनका सर्दी खांसी की समस्या में नाक भी बंद हो जाता है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने ले लिया है गुड़। जी हाँ दोस्तों, इस नुस्खे में आपको लगभग 20 ग्राम गुड़ की आवश्यकता पड़ेगी। और जो दोस्तों दूसरी चीज है वो है काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च की भी आवश्यकता आपको इस नुस्खे में पड़ेगी। आपको करीब 15 से 20 काली मिर्च ले लेना होगा। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस नुस्खे को आपको तैयार कैसे करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपको ले लेना होगा एक बर्तन में करीब 1.5 कप पानी। इस 1.5 कप पानी में आपको 20 ग्राम गुड़ के टुकड़े को डाल देना है और इसमें लगभग 15 से 20 काली मिर्च अच्छी तरीके से पीस करके डाल लेना है। इसके बाद आप इस पानी को लगभग 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से उबाल लीजिए। उबालने के बाद आप इसे छान लीजिए और छानने के बाद यह नुस्खा तैयार हो जाएगा। दोस्तों, ये नुस्खा मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है, तो मैं आपको दिखला देता हूँ। इस तरीके से दोस्तों आपको यह नुस्खा तैयार कर लेना है। जब भी कभी आपको सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या हो तब आप इस नुस्खे का प्रयोग दिन में 3 टाइम कीजिए। जैसा मैंने बताया है बिल्कुल वैसे ही आप इस नुस्खे को तैयार कीजिए और करीब दिन में 2 से 3 टाइम इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए। सर्दी खांसी की समस्या एक ही दिन में समाप्त हो जाएगी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दूसरा नुस्खा भी बता देता हूँ। ये जो दूसरा नुस्खा होगा दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया उन लोगों के लिए है जिन लोगों को सर्दी खांसी की समस्या में बलगम बहुत ज्यादा बनता है, नाक भी बंद हो जाती है और सांस लेने में दिक्कत होती है। जिन लोगों को बलगम ज्यादा बनने की समस्या है वे लोग इस नुस्खे का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने ले लिया है एक खाली कटोरी। इस तरीके से आपको एक खाली कटोरी ले लेना होगा। अब आपको ले लेना होगा साधारण नमक। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैं साधारण नमक की कितनी मात्रा ले रहा हूँ। इस तरीके से आपको करीब इतना साधारण नमक ले लेना है। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है करीब 1 चम्मच सरसों का तेल। तो यहाँ पे मैं इसमें 1 चम्मच सरसों का तेल भी मिला लेता हूँ। इस तरीके से आपको 1 चम्मच इसमें सरसों का तेल मिला लेना है। अब आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक यह पेस्ट पतला न हो जाए। इस तरीके से आपको इसे मिक्स कर लेना है। दोस्तों, इस तरीके से आपको 1 चम्मच सरसों के तेल में थोड़े से नमक को अच्छी तरीके से घोल लेना होगा। जब इसका पतला पेस्ट तैयार हो जाए तब आप इसकी 1 से 2 बूंदे अपने नाक में डाल लीजिए। इससे तुरंत ही बंद नाक खुल जाएगा। इस पेस्ट को आपको अपने गले पर भी लगा लेना होगा। साथ ही दोस्तों आपको इस पेस्ट को अपने छाती के चारों तरफ लगाना है, जिससे आपको बलगम बनने की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है। जब भी कभी आपको सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या में बलगम ज्यादा बने या नाक बंद हो जाए तब आप इस नुस्खे का प्रयोग जरूर कीजिए। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, बलगम अगर आपको ज्यादा बनता है तो आप इस नुस्खे का प्रयोग अपनी छाती पर जरूर करिएगा। छाती पे आपको अच्छे से इस पेस्ट को लगा लेना होगा। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। टिप्स में जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताऊंगा, आप अपनी सुविधा के अनुसार उस नुस्खे का भी प्रयोग सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या में कर सकते हैं। 1 कप पानी में 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच लहसुन का रस
डाल करके इसका काढ़ा तैयार कर लीजिए। इस काढ़े में 1 चम्मच शहद मिलाकर गर्म गर्म इसे पीजिए। इससे भी सर्दी खांसी की समस्या तुरंत ही समाप्त हो जाती है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे कल शाम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।